हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में गर्भवती महिला के सर्दी खांसी बुखार का ज़बरदस्त इलाज बताऊंगा। फ्रेंड्स, सर्दी खांसी और बुखार तीनों रोग एक साथ हो तो उसे दूर करने के लिए पैरास्टामोल टेबलेट, क्लाभम 625 टेबलेट और ग्लिकंटस कफ सिरप लेना होगा। सिर्फ बुखार दूर करने के लिए पैरास्टामोल टेबलेट और क्लाभम 625 टेबलेट दिया जाता है, या सिर्फ सर्दी खांसी हो तो उसके उपचार के लिए क्लाभम 625 टेबलेट और ग्लिकंटस कफ सिरप दिया जाता है। पैरास्टामोल बुखार, ठंड, सिर दर्द दूर करने में काफ़ी मदद करता है। जी हाँ दोस्तों, और क्लाभम टेबलेट में अमोक्सिसिलिन एंटीबायोटिक है जो बैक्टीरिया संक्रमण दूर करके शरीर के तासीर को ठीक करता है। एंटीबायोटिक अमोक्सिसिलिन सर्दी, खांसी, बुखार ये तीनों रोग को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। पोटेशियम से शरीर की पोटेशियम की कमी को दूर करता है और पोटेशियम की मात्रा को बढ़ाता है ताकि बीमारी दूर करने में मदद मिले। कार्बोनेट बीमारी को रोकथाम करता है और ग्लिकंटस कफ सिरप में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है जो ड्राई कफ को दूर करता है और क्लोरफेनिरामाइन माइलेट जो एलर्जिक कफ को दूर करता है। ग्लिकंटस कफ सिरप सूखी खांसी, गीली खांसी, एलर्जिक खांसी, लगभग सभी तरह की खांसी को दूर करने में माहिर है। अगर ये सभी दवाई से सर्दी खांसी बुखार छूट जाए और आधा रह जाए, राहत पूरा नहीं मिले, तो सेफ्ट्रेक्सन इंजेक्शन चाहे आप ट्राक्सोल में ले लीजिए या जोन या मोनोसेप किसी में ले लीजिए, सेफ्ट्रेक्सन इंजेक्शन का उपयोग किया जाना चाहिए जिसमें 100% रिजल्ट मिलता है। ये सभी दवाई के उपयोग से पेट में गैस एसिडिटी न हो, इसके लिए सुबह खाली पेट पेंटअप DSR कैप्सूल का उपयोग किया जाना चाहिए। फ्रेंड्स, ये सभी दवाई के उपयोग से गर्भ में पल रहे शिशु को कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन कभी कभी कमजोरी के वजह से सर्दी खांसी हो जाते हैं या इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होने पर बार बार बीमार पड़ते हैं। इसलिए गर्भवती महिला को कोई भी दवाई उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि वीडियो के माध्यम से इलाज के बारे में बता सकते हैं लेकिन पेशेंट को टेस्ट नहीं कर सकते हैं कि उसके शरीर में कितनी ब्लड है, कितनी रहनी चाहिए और कौन कौन से रोग से ग्रसित है और इसका क्या वजन है और इसके जो है परफेक्ट डोज जो है कितनी होनी चाहिए, ये जांच करने पर ही पता चलता है। लेकिन ये सभी दवाई का ही उपयोग किया जाता है गर्भवती महिला में ताकि कोई गंभीर साइड इफेक्ट नहीं हो बुखार, सर्दी, खांसी दूर करने में। दवाई उपयोग करने के लिए सबसे पहले आपको पेंटअप DSR सुबह खाली पेट में खाना चाहिए और पैरास्टामोल 500 mg टेबलेट का उपयोग बुखार रहने पर सुबह शाम खाना खाने के बाद करना चाहिए। क्लाभम 625 टेबलेट, आधा टेबलेट सुबह, आधा टेबलेट शाम, यानी एक टेबलेट को 2 खुराक बनानी है। और ग्लिकंटस कफ सिरप को 5 ml सुबह, 5 ml शाम को पीनी चाहिए। अगर सेफ्ट्रेक्सन इंजेक्शन का उपयोग करते हैं तो 500 mg सुबह और 500 mg शाम को करनी चाहिए, भेन यानी नस में। फ्रेंड्स, क्लाभम और सेफ्ट्रेक्सन आधा सुबह आधा शाम इसलिए बताया है ताकि इसके आधा आधा उपयोग से गर्भ में पल रहे शिशु को कोई प्रभाव नहीं हो। फ्रेंड्स, ये सभी दवाई से सिर्फ गर्भवती महिला ही नहीं बल्कि कोई भी व्यक्ति महिला की सर्दी खांसी बुखार दूर करने के लिए किया जाता है। फ्रेंड्स, कोई सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।